सिलेक्शन के बाद जब ट्रेनिंग का पहला दिन था, तब एक कैप्टन ने कहा था, योर लाइफ इज नॉट गोइंग टू बी ईजी, बट हाँ तुम्हारी फैमिली की लाइफ बन जाएगी। प्राउड फील हुआ कि अब हम उनके लिए जिएंगे जो सिर्फ हमारे लिए जीते आ रहे हैं। सर फौज में सिपाही रैंक में ज्यादातर लड़के तो यहीं गांव देहात के ही रहते हूँ। 20-30 हजार सैलरी में जान देने वाले और कहाँ मिलेंगे। तू सब जानदा है